क्या आपने कभी ये नोटिस किया है कि चीखते वक्त आपकी आंखें बंद क्यों हो जाती हैं? क्यों होता है ऐसा? असल में ये हमारे बॉडी का एक नेचुरल सेफ्टी सिस्टम है जो चीखते वक्त हवा को 140 से 160 किलोमीटर पर हवा की स्पीड से निकलती है। दूसरी वजह यह है कि छींक के समय आपके चेहरे की सारी मसल्स एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होती है। इसमें आईलाइड मसल्स भी इंक्लूड होती है, यानी पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिक रिफ्लेक्स है जिसे आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। कुछ लोग मानते हैं कि छींकते वक्त आंखें खोले तो आईबॉल बाहर आ जाएगी, लेकिन साइंटिफिकली ये सिर्फ एक मिथ है। तो असलियत में ये है कि आपकी बॉडी छींकते वक्त आपकी आंखों को इन्फेक्शन और डैमेज से बचाने के लिए खुद को बंद कर देती है। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको इफेक्ट? आपको अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। थैंक यू।